morning, children. Right? We are meeting in second lecture of quick revision session. We'll take chapter 6, history. What is the title of the chapter? World after 1945. This is the title of the chapter, that is page number 39. We'll work on page number 39. What is the basic content of this lecture? All topics connected to the lesson. All topics. But the main topics in this lesson is to study about World War, military groups, partition and unification of Germany and disintegration of Soviet Union. Right? Other topics are there. Indo-US relation, India-China relation. And that is not that much important where this thing is connected. Now, let us start with our lesson. Right? The terrific war, which we call World War II, was more, you can say, destructive than World War I. Why? Because in World War I, traditional weapons were used. Right? It brought destruction, huge amount of destruction. We cannot ignore. But comparative to World War I, World War II was more destructive. Because in World War II, chemical weapons were used, biological weapons were used. Apart from it, the traditional weapons which were used in World War I were far, far, far more upgraded in World War II. Heavy machine guns and all these things came into existence. Because in that 20 years, that is for phase of World War I and II, right? Thousands of scientists, specifically in Europe, Germany, focused throughout production of arms and ammunition. And finally, at the end of 45, as you have seen, we have seen a huge destruction. Two Japanese cities turning into ashes, that is called Nagasaki and Hiroshima. Brother? So, this was the story. And finally, when this drastic and tragic war came to an end, officially data is not available because loss to property was immense. Whole of Europe was totally turned down into ashes. क्योंकि आप ही सोच लो बच्चों, जहाँ 6-6 साल तक वॉर चला हो, because World War I, II started in 39. And it ended in 45. 6 साल तक जहां पे वॉर चला हो तहां वहां कोई भी चीज बची होगी क्या? Everything was on the way of destruction. तबाह हो गया था. शायद आप लोग कई बार वर्ल्ड वॉर II की मूवीज भी आप देखो, तबाही मचा है, तबाही आपको देखने मिलेगी. तो इसीलिए कुछ नहीं बचा है लोगों ने. जापान को भी भारी नुकसान उठाना पड़ा था एंड में, क्योंकि उसके दो बड़े सिटी हिरोशिमा और नागासाकी दोनों राख के ढेर हो गए. न्यूक्लियर बॉम्ब, राइट, न्यूक्लियर बॉम्ब से हमला किया गया था. दैट मींस इन द एंड ऑफ वर्ल्ड वॉर टू इवन न्यूक्लियर वेपन्स वर टेस्टेड, राइट, तबाही का मंजर था चाहे हो. इसी समय जब वॉर फुल फ्लेज्ड चल रहा था, एक समय 1942 में यूएस के जो प्रेसिडेंट थे, राइट, उसने वर्ल्ड पीस की लोग चाहना की थी. वो चाहते थे कि दुनिया में विश्व शांति आए. एंड इन द मिडिल ऑफ वॉर, वन साइड ऑफ वॉर वॉज गोइंग ऑन एंड ऑन अदर साइड ही प्रिपेयर्ड अ चार्टर, establish a universal body
after the war, which was called later on United Nations. मतलब एक बाजू विश्व शांति की बात हो रही थी और दूसरी बाजू वॉर चल रहा था, तो ये बात हुई. UN was established, UN Charter was made, and quickly after end of war in 1945, right? UN was established in 1945, that is called October, right? So all these things you have seen regarding World War II. But let us cover the major topics today here in this lecture, that is Cold War. Now what is Mumbai Cold War? Now see children, I will explain you in detail what is meant by Cold War. Because basically, when World War II started, Germany has a rivalry with France and England, that I told you, that you know. Right? That means world was bifurcated into two groups, Allied and Axis. Now, Allied group was headed by France and England. And Axis group was headed by Germany, Italy and Japan, Berlin, Tokyo and Rome Axis. ऐसा वर्ड मैंने आपको बताया था, बराबर है? वॉर चलता रहा and finally Axis were defeated. Now what happened? Germany को तो पहले से इंग्लैंड और फ्रांस पे गुस्सा था, क्योंकि वर्ल्ड वॉर वन के बाद जो ट्रीटी ऑफ वर्सायलेस हुई, rank injustice was done to Germany by England and France. Literally, Germany was looted by these two nations. तो अंदर से तो Germany आग बबूला हो ही गया था और उसको मौका मिल गया. उसको मौका कौन सा मिला कि भाई England और France को हम खत्म कर दें. World War II शुरू हुआ और Hitler ने focus England और France पे ही किया था. तबाह हो गया फ्रांस को, तो उसने 1940 में ही खत्म कर दिया था. इंग्लैंड थोड़ा बच गया था बिकॉज इंग्लैंड रेजिस्टेड, बट स्टिल इट कुड नॉट फाइट अगेंस्ट माइटी जर्मनी. 1942 की बात आई, एक गलती जो हिस्ट्री बोलते हैं, हिस्ट्री में ऐसा लिखा है, कि अगर हिटलर ने रशिया पे हमला करके गलती नहीं की होती तो ये आज चक्र नहीं होता. इक्वेशन कुछ अलग ही होते. हिटलर कमिटेड अ मिस्टेक बाय अटैकिंग रशिया इन 1942 बिकॉज रशिया एंड जर्मनी मेड अ फ्रेंडशिप ट्रीटी बिफोर वर्ल्ड वॉर टू, कि आप अपने घर रहो मैं मेरे घर रहो, हमको कुछ वॉर से लेना देना नहीं है. हिटलर वॉज इन नाउ इगोइस्टिक मूड, उसको तो ऐसा लगता था मैं सारी दुनिया जीत सकता हूं, पूरा यूरोप मेरा है. एंड ब्रेकिंग द फ्रेंडशिप ट्रीटी ही अटैक इन्वेडेड रशिया. एक्चुअली ही अंडर एस्टिमेटेड रशिया एंड रशियंस डॉज पुट अ डॉज अटैक. बहुत होशियारी से जवाब दिया. जर्मन लोग के लिए समझ के बाहर था कि रशिया इतना रिटेलिएट होगा, रशियंस ऐसे जवाब दे सकते हैं, है समझ में? तो बात बनी. दिक्कत ये हुई, जर्मन आर्मी भी थक चुकी थी बिकॉज दे वर फाइटिंग वॉर सिंस लास्ट 3 to 4 इयर्स. एंड सेकेंड थिंग, जर्मनी ने जब हमला किया विंटर सेट इन रशिया, तो नेचर की मदद है, रशिया की विंटर को सबको मालूम है कैसे विंटर है, फ्रीजिंग. रशियन जर्मन आर्मी कुड नॉट फाइट टू बैटल्स एट वन टाइम. वन बैटल वाज विद रशियन आर्मी एंड सेकेंड वाज विद नेचर. सो रशियन आर्मी हैड टू रिट्रीट, सॉरी जर्मन आर्मी हैड टू रिट्रीट. उसके पीछे रशियन आए, जर्मन आर्मी भाग चले रशियन बॉर्डर से, जहां भी पैसेज मिला वो भाग चले. रशियंस ने भी जमकर हमला किया. पहली दफा हिटलर को हार नजर आने लगे, राइट? बिकॉज जर्मन आर्मी वॉज रिट्रीटिंग फ्रॉम ईच एंड एवरी फ्रंट अगेंस्ट रशिया.
स्कॉटलैंड स्पेन ये तो सब हार के पड़े थे, छोटे मोटे यूरोप के देश। इंग्लैंड थोड़ा टिका हुआ था, जर्मनी को उसकी कोई चिंता नहीं थी, वो एक धड़ाके में उसको कॉन्कर कर लेता रशिया। हिटलर वॉज ओवर कॉन्फिडेंट रिगार्डिंग इंग्लैंड। टाइम चेंज, जो गलती हिटलर ने रशिया पे की हमला करके, वैसी ही गलती जापान ने अमेरिका पे की, राइट? जो पैसिफिक ओशन में पॉल आइलैंड नामक, पॉल हार्बर नामक जो आइलैंड का ग्रुप है, अमेरिकन नेवी वॉज स्टेशन देयर टू लुक आफ्टर एशिया, राइट? जापान मेड अन अनप्रेसिडेंटेड प्रिपरेशन टू अटैक पॉल हार्बर, almost with full fledged, with full concentration, Japanese Air Force and Navy attacked Pearl Harbor. This attack was bolt out of blue. It was an unexpected attack for Americans. Americans सपने भी नहीं सोचते सोच सकते, क्योंकि जापान मेनलैंड से पर्ल हार्बर तकरीबन 800 किलोमीटर दूर है, और डायरेक्टली आप सोचो तो अमेरिका और जापान की कोई दुश्मनी भी नहीं थी दूर दूर तक, तो अमेरिका के लिए एक सदमा था कि जापान ऐसा क्यों कर सकता है, एंड सिंगल रेड, राइट? पॉसिबली यू हैव सीन दैट मूवी पर्ल हार्बर, इन दैट सिंगल रेड अमेरिकन नेवी वॉज टोटली डिस्ट्रॉयड, कई सारी वॉरशिप्स टूट के डूब गई, फ्रिगेट्स डूब गई, मोर देन 4,000 सिविलियंस सोल्जर्स वर स्टेशन देयर, चिल्ड्रंस वर किल्ड, मोर देन 4,000, राइट? सो इट वॉज रियली एन अनएक्सपेक्टेड इंसिडेंट फॉर अमेरिका, एंड आफ्टर द इंसिडेंट ऑफ पर्ल हार्बर अमेरिकन प्रेसिडेंट डिक्लेयर वी आर एट वॉर। तब जाके अमेरिका वर्ल्ड वॉर में एंटर हुआ, और उसका वॉर वो जापान के अगेंस्ट था। अच्छा, जापान का ग्रुप जर्मनी के साथ था, मतलब एक्सिस, तो ऑब्वियसली अमेरिका एलाइड को ज्वाइन करेगा। रशिया के साथ अमेरिका भी ज्वाइन हुआ ताकि एलाइड ग्रुप जो खत्म होने को आया था उसकी ताकत चार गुनी बढ़ गई, क्योंकि दो नए कंट्रीज, बड़े कंट्रीज अभी एलाइड में एंटर हुए। एक रशिया एंटर हुआ नॉर्थ में से, यूरोप में से, क्योंकि रशिया जर्मनी के साथ लड़ रहा था, अमेरिका जापान के साथ लड़ रहा था, जर्मनी और जापान एक ही ग्रुप में थे, ताकि अमेरिका और रशिया ने अपना ग्रुप बना लिया, दे जॉइन फ्रॉम एलाइड। सो नाउ सडनली एलाइड ग्रुप केम टू लाइफ, क्योंकि अब तक मर चुका था एलाइड ग्रुप। एलाइड ग्रुप के जो हेड थे इंग्लैंड और फ्रांस, वो तो कब के तबाह हो चुके थे, बराबर है? तो इसीलिए एलाइड को नया मोमेंटम मिला, एंड फाइनली यूरोप में बहुत बड़ा हंगामा हुआ। इन हिस्ट्री की से लॉन्ग डे बैटल, राइट? लॉन्ग डे बैटल, 6 जून, द कंबाइंड फोर्सेस ऑफ इंग्लैंड, फ्रांस, अमेरिका एंड रशिया attack Germany from all the sides. It is said in history, you try to search up, you write in Google, long day battle, aisa likhna, pura likha aayega, right? More than 8 lakh soldiers, 3,600 plus fighter planes, us jamaat ke more than 3,600 fighter planes, more than 1,000 plus small and big ships, that means army, navy, air force, तीनों विंग ने जर्मन पे डट के हमला किया, चारों देश के। नाउ जर्मनी कुड नॉट एस्केप, वैसे भी जर्मनी थक चुका था, पीपल वर टायर्ड, राइट? So from all sides, Germany was covered by these four united groups, and it is believed
resistance, Germany surrendered. And before surrendering, it is believed that Hitler committed suicide along with other officers. But still, his death is a mystery. जैसे मैंने पिछले लेक्चर में बोला था कि हमारे सुभाष चंद्र बोस की भी डेथ एक मिस्ट्री है, वैसे हिस्ट्री में हिटलर की डेथ भी एक मिस्ट्री ही है. क्योंकि उस वक्त टनल्स वनल्स बहुत बना रखे हिटलर ने, एक जगह से दूसरे गांव दूसरे सिटी में निकल जाने की भी टनल्स की व्यवस्था थी, बहुत टाइम था. तो ऐसा है, आज भी नेशनल ज्योग्राफी शायद आप देखते होंगे तो उसमें दिखाते हैं टनल्स ऑफ जर्मनी, राइट, अंडरग्राउंड टनल्स जो वॉर के टाइम बनी थी, अब तो मुड़ दी गई है. लेकिन कई कई लोग एक्सप्लोर करके ये टनल्स ढूंढ निकालते हैं. कई लंबी लंबी टनल्स 5-5, 10-10, 15-15 किलोमीटर लंबी होती है, एक साइड से दूसरी साइड जाएगा. तो वैसे ही एक टनल से ऐसा माना जाता है हिटलर भाग चुका, भाग गया था. क्योंकि उसको मालूम था अगर मैं यूनाइटेड फोर्सेज के हाथ में पकड़ा जाऊंगा तो मेरा क्या आश्रय होगा. सो जर्मनी सरेंडर, जर्मनी लॉस्ट बैटल. इटली ने अप्रैल में सरेंडर किया था, जून में जर्मनी ने सरेंडर किया और फिर पूरी ताकत लगा के ये चारों ने, बिकॉज अमेरिका वांटेड टू ब्रिंग वॉर टू एन एंड किसी भी हालत में. 6 साल से युद्ध चल रहा है, बस खत्म करो. एंड विद दिस इंटेंशन अमेरिका आस्क जापान टू सरेंडर, बट जापान डिड नॉट. सो अमेरिका बिकम ड्रास्टिक स्टेप बाय ड्रॉपिंग टू न्यूक्लियर बॉम्ब्स. कॉन्सिक्वेंटली 6th August, 9th August हिरोशिमा नागासाकी एंड जापान अनकंडीशनली सरेंडर. World War II came to an end. Now there was establishment of new order. इसमें ऐसा हुआ कि जो पहले सुपर पावर्स थे इंग्लैंड और फ्रांस, वो दोनों हार चुके थे. बराबर, जस्ट अ मिनट, आई कैन ड्रिंक सम वाटर. इंग्लैंड और फ्रांस दोनों हार चुके थे. नाउ रशिया एंड अमेरिका इमर्ज हैड टू न्यू सुपर पावर्स. सो दैट मींस द शो द रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ शोल्डरिंग द न्यू वर्ल्ड वॉज लाइंग ऑन रशिया एंड अमेरिका. नाउ वी आर कमिंग टू कोल्ड वॉर. व्हाट इज मीन बाय कोल्ड वॉर? वॉर ऑफ ईगो, वॉर विदाउट वेपन्स. अच्छा, कोल्ड वॉर क्यों हुआ? क्योंकि अमेरिका और रशिया दोनों फ्रेंड्स थे, मित्र थे. दोनों ने मिलके जर्मनी को डिफीट किया. तो ऐसी कौन क्या बात हुई दोनों आमने सामने आ गए, जिसको हिस्ट्री में आज कोल्ड वॉर बोलते हैं? दैट वॉज डिफरेंस ऑफ आइडियोलॉजी. क्या डिफरेंस ऑफ आइडियोलॉजी? आइडियोलॉजिकल डिफरेंस की वजह से, क्योंकि रशिया में कम्युनिस्ट गवर्नमेंट थी, अमेरिका में कम डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट थी. कम्युनिस्ट एंड डेमोक्रेसी इज ऑपोजिट टू ईच अदर, ईस्ट वेस्ट है. तो इसीलिए जब न्यू वर्ल्ड की अरेंजमेंट होने लगी तो दोनों अपने अपने हिसाब से अपनी साइड सेफ करने लगे, स्ट्रॉन्ग करने लगे. और इसकी वजह से कोल्ड वॉर की सिचुएशन बनी 1945 के बाद. क्योंकि जर्मनी जब डिफीट हुआ, देन बर्लिन कैपिटल सिटी ऑफ जर्मन डेसन बर्लिन वाज हैंडेड ओवर टू 4 कमांडर्स टू लुक आफ्टर जर्मनी, जहां से उसका प्रशासन होता था. रशियन मिलिट्री, अमेरिकन मिलिट्री, फ्रेंच एंड ब्रिटिश. नाउ आउट ऑफ दिस 4, रशिया वॉज अ कम्युनिस्ट नेशन, वहीं अमेरिका, इंग्लैंड एंड फ्रांस वॉज डेमोक्रेटिक नेशंस. तो दो को अलग हुए. तो जो भी कोई डिसीजन लिया जाता था एक की तरफ से, दूसरा उसको अपोज करते थे. मान लो कोई रशियन ने कोई डिसीजन लेना चाहा तो डेमोक्रेटिक, मतलब
फ्रांस इंग्लैंड और अमेरिका उसको अपोज करेंगे। अच्छा, अमेरिका फ्रांस इंग्लैंड कुछ करना चाहते हैं तो रशियंस उसको अपोज करेंगे। ये चार साल तक चला, चार साल तक बर्लिन में एक्सपेरिमेंट चला एंड फन फाइनली इट वॉज डिसाइडेड कि लेट अस गेट स्प्लिट अप, आप अपने हिस्से का जर्मनी ले लो, मैं अपने हिस्से का ले लो। दैट वॉज पार्टीशन। क्योंकि चार साल तक रशियन, फ्रेंच, ब्रिटिश एंड अमेरिकन आर्मी कमांडर्स गवर्न जर्मनी, बट देयर वाज क्लैशेस एवरी टाइम, डिफरेंस ऑफ आइडियोलॉजी थी, दोस्त एक दूसरे पे भरोसा किसी को नहीं था, तो ऐसे वातावरण में कैसे काम कर सकते हैं, अलग होने का डिले हो रहे हो। एंड देन बर्लिन वॉल वॉज क्रिएटेड राइट इन द मिडल ऑफ बर्लिन। ईस्ट बाजू जो वॉल था वो भाग रशिया में चला गया, इट वॉज कॉल्ड ईस्ट जर्मनी। वेस्ट बाजू जो फ्रांस इंग्लैंड साइड का जो जर्मनी था, वॉल की वेस्टर्न साइड, उधर वेस्ट जर्मनी बना। नाउ वेस्ट जर्मनी हैड अ डेमोक्रेटिक सेटअप ऑफ गवर्नमेंट बिकॉज इट वॉज इन द हैंड ऑफ डेमोक्रेसी एंड ईस्ट जर्मनी वॉज इन द हैंड ऑफ कम्युनिस्ट, सो देयर कम्युनिस्ट गवर्नमेंट वॉज सेटअप। And 42 kilometers long wall was constructed in Berlin, which was called Berlin Wall, which was a symbol of Cold War. 1949 में ये दीवार बनी थी। Thousands of people, जैसे हमारे भारत पाकिस्तान का बंटवारा हुआ था, इसी तरह जर्मनी का बंटवारा हुआ था। Thousands of people tried to cross from east to west because in west there was free atmosphere. And in East there was military government, dictatorial government, communist government means dictatorial government. There was no freedom of thought, speech, right? Adolf Hitler is कुछ भी नहीं था, सिर्फ मजदूरी थी, काम था, exploitation था। और जब रशिया ने जर्मनी को पूरी तरह निचोड़ दिया था वर्ल्ड वॉर टू के बाद, आप हिस्ट्री पढ़ो, सब डेटा आपको मिलेंगे, कुछ एनसाइक्लोपीडिया आप ढूंढो गूगल पे, इतना निचोड़ा था जर्मनी को कि उतना तो वर्ल्ड वॉर वन के बाद फ्रांस और इंग्लैंड ने भी नहीं लूटा होगा, इतना रशिया ने जर्मनी को निचोड़ दिया था, ईस्ट जर्मनी को। व्हाई? इन वेस्ट जर्मनी देयर वाज फ्रीडम, राइट, देयर वाज डेमोक्रेसी, फ्रीडम ऑफ स्पीच, थॉट, मतलब वेस्ट जर्मनी खूब आगे बढ़ता गया, ईस्ट जर्मनी पीछे पड़ता गया। सो थाउजेंड्स ऑफ पीपल इन सर्च ऑफ बेटर फ्यूचर, इन सर्च ऑफ बेटर लाइफ, फ्रीडम, try to cross this wall. Wall. हर बार वो बदनसीब रशियन सोल्जर्स की गोलियों के शिकार बन जाते थे। मैं ऐसे नहीं कहता, शायद 1000 लोग में से 5 लोग ऐसे होते होंगे जो लकी होते तो इसमें से वेस्ट में चले जाते, लेकिन 995 को तो मार दिया गया। Thousands of people were killed. Thousands of Germans were shot dead. Why? उसका गुनाह क्या था? वो वॉल क्रॉस करना चाहते थे, आजादी में जाना चाहते थे। 89-90 तक चला, 40 years, 4 decades, right? East Germany was ruled by communist, West Germany was ruled by democratic. Now it was an open atmosphere of mistrust, क्योंकि रशिया जो कम्युनिस्ट था उसकी जो स्पाइंग एजेंसी थी वो थी KGB, क्योंकि हर एक देश को, हर एक कंट्री को अपनी स्पाइंग एजेंसी तो रखनी चाहिए, जैसे हमारी IB है, इंटेलिजेंस ब्यूरो, वैसे रशिया की KGB है और अमेरिका की FBI है, बराबर, लोकल CIA है, राइट, और FBI, दो इंस्टीट्यूट है, FBI, CIA, KGB, सबके जासूस चारों ओर फैले थे, एक दूसरे की जासूसी करते थे। कई वर्ल्ड वॉर की मूवीज भी है कोल्ड वॉर पे। उसके बाद शायद आपने पुरानी जेम्स बॉन्ड की मूवीज देखी होगी तो इसमें यही टॉपिक आता है, जेम्स बॉन्ड इज फाइटिंग फ्रॉम डेमोक्रेटिक नेशंस विद कम्युनिस्ट नेशंस, बराबर, अ मैन विद गोल्डन गन, टुमारो नेवर डाइज, कई ऐसा वर्ल्ड का बंटवारा हो गया और रशिया और अमेरिका दोनों अपने हिसाब से जो नए नए कंट्रीज जो आजाद हो चुके थे उसको ग्रैब करने लगे, अब
अपनी तरफ लालच लेके बढ़ावा देंगे। तो दुनिया में दो ग्रुप वापस बन गए एंड वंस अगेन वर्ल्ड वॉर सिटिंग इन द डेंजर ऑफ थर्ड वर्ल्ड वॉर। अगर ये तीसरा वर्ल्ड वॉर होता तो दुनिया तबाह हो जाती, क्योंकि अमेरिका ने न्यूक्लियर डेमोन्स्ट्रेशन 1945 में किया हिरोशिमा और नागासाकी में। 1949 में रशिया ने 7 times न्यूक्लियर टेस्टिंग किया और अमेरिका से कई गुना ज्यादा ताकत वाले बॉम्ब्स, इनडायरेक्टली चैलेंजिंग अमेरिका कि अगर आप सुपर पावर हो, न्यूक्लियर सुपर पावर हो, तो हम भी न्यूक्लियर पावर हैं। मतलब इट वॉज अ पावर बैलेंस बिटवीन टू नेशंस एंड बोथ ऑफ देम पजेस्ड न्यूक्लियर वेपन्स। और जो देश उसकी पनाह में आते थे उसको शुरुआत में ऐसी मदद करते थे। सो कई देशों के पास अमेरिका और रशिया की टेक्नोलॉजी, चाइना पहुंची, फ्रांस पहुंची, इंग्लैंड पहुंची, कई देशों ने न्यूक्लियर वेपन्स बनाना शुरू कर दिया। वंस अगेन एटमोस्फियर ऑफ डिस्ट्रस्ट वाज क्रिएटेड, एक दूसरे को कोई विश्वास ही नहीं था एंड दैट इज व्हाई मिलिट्री ग्रुप्स वर एस्टैब्लिश। पहला मिलिट्री ग्रुप बना नाटो, नॉर्थ एटलांटिक ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन। ये ग्रुप में मेन टू कंट्रीज थे, इंग्लैंड और अमेरिका। के रशिया अगर यूरोप में ज्यादा कम्युनिज्म फैलाए, दूसरे कंट्रीज को गुलाम करे या हमारे कुछ नुकसान करे तो उसका जवाब दे सकते हैं। लेटर ऑन फ्रांस ऑल्सो ज्वाइन दिस ग्रुप, मतलब उसके थोड़े समय बाद जो भी यूरोप वेस्टर्न यूरोप के डेमोक्रेटिक नेशंस थे सब नाटो में चले गए। बराबर, नाटो का हेड था अमेरिका कम्युनिस्ट से लड़ने के लिए, नाटो आज भी है नाटो। दूसरा ग्रुप बना सिटो, सेंट्रल ट्रीटी, सेंट्रल एशियन ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन। मिडिल ईस्ट कंट्रीज में उस पर ऑयल निकल गया था एंड रशिया एंड अमेरिका बोथ वर आई ऑन ऑयल इकोनॉमी। दोनों को मिडिल ईस्ट में अपना स्वार्थ था, इसलिए मिडिल ईस्ट में उन लोगों ने पंचर करना शुरू कर दिया। सो इन ऑर्डर टू प्रोटेक्ट मिडिल ईस्ट फ्रॉम रशियंस कम्युनिज्म, वंस अगेन न्यू ग्रुप वाज एस्टैब्लिश्ड अंडर द लीडरशिप ऑफ इंग्लैंड। इट वॉज कॉल्ड सेंटर, सेंट्रल एशियन ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन। फिर बन गई नई कंट्रीज की, एशियन कंट्रीज की जो नई नई आजाद हुए थे उसमें वॉच रखने के लिए फ्रांस और इंग्लैंड ने तीसरा एक ग्रुप बनाया जाता है कॉल्ड सेंटर, साउथ ईस्ट एशियन ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन। मतलब डेमोक्रेसी वालों ने तीन ग्रुप बनाए कम्युनिस्ट से लड़ने के लिए, एक था नाटो, सीटो और सेंटो। ये तीनों के जवाब में दुनिया भर के जो कम्युनिस्ट नेशंस थे उन्होंने एक दल बनाया दिया, दैट वाज कॉल्ड वॉर्सो पैक्ट, बिकॉज दिस ग्रुप वाज मेड साइन इन पोलैंड कैपिटल वॉर्सो। पोलैंड का जो कैपिटल वॉर्सो सिटी है उधर सब मिले और सबने साइन किया कि अगर कोई भी डेमोक्रेटिक नेशन हमें कुछ कहे हम यूनाइटेडली उसको जवाब देंगे। तो वंस अगेन वर्ल्ड वॉज डिवाइडेड इन टू पावर ब्लॉक्स, वन बाय डेमोक्रेटिक एंड वन बाय कम्युनिस्ट। डेमोक्रेटिक पावर ब्लॉक का नाम था नाटो, सीटो, सेंटो। कम्युनिस्ट पावर ब्लॉक का नाम था वॉर्सो पैक्ट। कई जगह पर पूरी दुनिया में कोल्ड वॉर के बाद अमेरिका रशिया ने तबाही मचा रखी थी। इंडिया जैसे कई देश आजाद हुए थे, उन लोगों ने सोचा कि वाई टू बिकम अ सैक्रिफिशियल गोल इन द इंटरनेशनल टर्म ऑफ वॉर, बिकॉज ये दो लड़ते हैं, अगर दोनों में से एक की दोस्ती की तो दूसरे की दुश्मनी बोनस में मिलेगी, तो दोनों से आप सेफ डिस्टेंस रखो, किसी की हेल्प नहीं चाहिए। तो इंडिया की लीडरशिप में जो नए नए आजाद देश हुए थे उन लोगों ने तीसरा दल बनाया, तीसरा ग्रुप बनाया, दैट वाज कॉल्ड नॉन अलाइंड ग्रुप्स। बराबर, रशिया से और अमेरिका से इन लोगों की दोस्ती भी नहीं थी और दुश्मनी भी नहीं थी, वो आपस में एक दूसरे से जुड़े थे। एंड आहिस्ता आहिस्ता देखते देखते 35 नेशंस ज्वाइन नॉन अलाइंड मूवमेंट, 29 एशियन कंट्रीज एंड 6 अफ्रीकन कंट्रीज। ये ऐसी कंट्रीज थी
जिन्होंने गुलामी सही थी, वो चाहे जर्मनी की हो, चाहे फ्रांस की हो, या चाहे इंग्लैंड की हो, सब लूट चुके थे। अब ज्यादा लूटना बाकी नहीं था और इसकी लीडरशिप इंडिया ने ली थी। तो अंडर द लीडरशिप ऑफ इंडिया अ थर्ड रूट वॉज मेड विच कैप सेफ डिस्टेंस फ्रॉम दिस बोथ सुपर पावर्स, दैट इज कॉल्ड अमेरिका एंड रशिया, विच वाज कॉल्ड नॉन अलाइंड ग्रुप्स। और ये नॉन अलाइंड ग्रुप्स ने बहुत सारा कॉन्ट्रीब्यूशन किया, जहां जहां भी सिविल वॉर जैसी परिस्थिति थी, जहां ये दो सुपर पावर पहुंच जाते थे, कोई ना कोई तमाशा करते थे। नॉर्थ कोरिया साउथ कोरिया को डिवाइड किया, नॉर्थ वियतनाम साउथ वियतनाम को दिया डिवाइड किया, अफ्रीका में तबाही मचा रखी, एशिया में जैसे हमने नॉन अलाइंड नेशन बनाया, अमेरिका ने पाकिस्तान को उकसाया क्योंकि वो हमको तंग करे, और पाकिस्तान तब से जाके अमेरिका का पिट्ठू बन के बैठा है। बहुत अमेरिका ने इंडिया विरुद्ध, ये तो अभी अमेरिका सीधा हुआ है, ये तो अभी हम बोल सकते हैं कि अमेरिका भारत को मदद कर रहा है, वरना अमेरिका ने पाकिस्तान को भरपूर मदद की थी। उसका एजेंडा क्या था, इंडिया को अनस्टेबल करो, इंडिया में स्टेबिलिटी नहीं आनी चाहिए। और इसके लिए उन्होंने पाकिस्तान की एक एजेंसी भी बनाई थी जिसको आज हम ISI बोलते हैं। आपने भी नाम सुना होगा, हम पाकिस्तान के कई मूवीज देखते हैं, वो आपने पूरी देखा होगा, सर्जिकल स्ट्राइक पार्ट 2 देखा होगा। तो ये जो सब डिजाइन करते हैं जहाँ आतंकवादी गुट रहते हैं, चाहे वो जश्न मोहम्मद हो, बराबर वो दूसरा कुछ ऐसा ग्रुप का नाम भी हम भूल जाते हैं क्योंकि पूरा देश आतंकवाद से भरा हुआ है, गली गली में आतंकवादी घूमते हैं, राइट। तो उन सबको ट्रेनिंग कौन आपका देता है, पैसा देता है, ट्रेनिंग देता है, बना देता है, उसको बोलते हैं ISI, इंटर सर्विस एजेंसी। ISI का एक ही एजेंडा है, किसी भी तरह भारत में अशांति पैदा करो। द ट्रेन मिलिटेंट्स विच आर कमिंग इन कश्मीर, दे आर ऑल ट्रेन बाय ISI। और जो भी भारत के गुनेगार होते हैं, जो भी भारत में गुनाह करते हैं बड़े बड़े, वो सब पाकिस्तान भाग जाते हैं और सबको पाकिस्तान बना देता है। अब सबसे बड़ा इंटरनेशनल टेररिस्ट देखो, दाऊद इब्राहिम, आज भी पाकिस्तान में बैठ के छुप के बैठा है। अरे हमारे IB रॉ को उसका एड्रेस भी मालूम है, कई बार हमने यूएन में भी प्रपोजल लिखी है, लेकिन हर बार पाकिस्तान मना कर देता है कि भाई ऐसा कोई बंदा है ही नहीं हमारे देश में, ये सब गलत है। वो उसको बैकअप करता है अमेरिका, पहले अमेरिका बैकअप करता था, अब चाइना बैकअप करता है। क्योंकि जैसे आप देखो अभी लोकल पॉलिटिक्स में, इंटरनेट जियो पॉलिटिक्स में, तो जैसे अब चाइना पाकिस्तान को मदद कर रहा है भारत के खिलाफ, ठीक उसी तरह शायद उससे भी ज्यादा अमेरिका उस वक्त पाकिस्तान को मदद कर रहा था जब हमारी और बांग्लादेश की लड़ाई हुई, बांग्लादेश के लिए भारत पाकिस्तान की वॉर ऑफ 1971। उस वक्त भी अमेरिका ने यूएन में बोला था, सिक्योरिटी काउंसिल में, कि भाई पाकिस्तान इज अवर एलाय एंड इट इज अ, यू कैन सी इट इज अ रूल, इट्स अ कमिटमेंट ऑफ अमेरिका टू सपोर्ट इज एलाय, हम पाकिस्तान के दोस्त हैं, पाकिस्तान हमारा दोस्त है, और अगर हमारा दोस्त किसी मुश्किल में है तो हम उसको जवाब देंगे, बराबर है। यूएन में ऐसा अमेरिका ने बोला था कि हम इंडिया को जवाब देंगे, इंडिया के खिलाफ हम लड़ेंगे। तब जाके रशिया ने वीटो पावर यूज किया था हमारे लिए पहली बार, कि अगर अमेरिका वॉर ज्वाइन करता है तो भले हमारे इंडिया से कुछ नहीं है, रशिया ने बोला था ऐसा कि भाई हमारे इंडिया से कुछ नहीं है, लेकिन अगर अमेरिका पाकिस्तान को मदद करता है वॉर ऑफ 1971 में, तो हम अनकंडीशनली इंडिया को मदद करेंगे। तो ये बात हुई, ये वॉर भारत पाकिस्तान का छोड़ के अमेरिका और रशिया का हो जाता, बराबर है। तो ऐसा मंजर बना था, आहिस्ता आहिस्ता समय चलता गया, फिर जाके ट्विन टावर की घटना हुई, अमेरिका के दो टावर गिर गए वर्ल्ड ट्रेड सेंटर, उसमें पाकिस्तान बाहर आया, फिर जाके
पाकिस्तान अमेरिका की नजर में से गिर गया। तब तब से अमेरिका और पाकिस्तान के संबंध टूट फूटने लगे। बाद में आगे जाके पाकिस्तान ने लादेन को भी पनाह दी थी। पूरी दुनिया में 10 साल तक वो चिल्लाता रहा है कि लादेन नामक व्यक्ति को हमारे देश में है ही नहीं, बराबर है। और अमेरिका भी ढूंढती रही लादेन को, और आपको मालूम है लादेन को अमेरिकन फोर्सेस ने पाकिस्तान की जमीन में ही सुला दिया, उसको मार दिया। एक इंग्लिश मूवी है, शायद आपने देखा होगा, डार्क जीरो 30, आप लोग घर पे ही हो देख लेना, बहुत बढ़िया मूवी है। पेरेंट्स को बोला, सबने बोला है, ऐसा समझ में हाउ अमेरिकन सील कमांडोस, जैसे हमारे कमांडोस होते हैं भारत में, वैसे अमेरिका के सील कमांडोस होते हैं, वो किसी भी परिस्थिति में लड़ने के लिए ट्रेन होते हैं। एक 10 साल तक एक जर्नलिस्ट ने, अमेरिकन जर्नलिस्ट ने लादेन का पीछा किया था। एक के बाद एक कड़ी झूठती गई और 10 साल के बाद लादेन का ठिकाना आ गया। है समझ में? And then Laden was attacked on his own house, in his own house, and he was killed. उसकी बॉडी को भी ले गए थे अमेरिकन्स, राइट? बहुत बढ़िया मूवी, एक्शन मूवी है, डार्क जीरो 30 मूवी का नाम है, डार्क जीरो 30, बहुत बढ़िया मूवी है, देख लेना। पाकिस्तान झूठ फैलाता रहा था कि भाई लादेन है ही नहीं, अमेरिका ने पूरी दुनिया को दिखा दिया, यूएन को भी दिखा दिया, ये देखो लादेन उसकी धरती पे हमने मारा, और वहां वो भी कहा इस्लामाबाद के नजदीक। लादेन का जो घर था उसके घर से तकरीबन 10-15 किलोमीटर दूरी आर्मी का बेस है, पाकिस्तानी आर्मी का बेस, तो भी अफगानिस्तान में घुस के लादेन को मारा था। वो आपने सर्जिकल स्ट्राइक वाली मूवी देखी है ना, उरी का, ठीक ऐसी सर्जिकल स्ट्राइक उस वक्त हुई थी, राइट? पाकिस्तान लेकर मेरा काम हो गया, और आज उसकी हालत क्या है सबको मालूम है। तो ये थे इंटरनेशनल पॉलिटिक्स की बात। पार्टीशन हुआ जर्मनी का, फिर आया रशियन डिसइंटीग्रेशन की बारी। रशिया जो सुपर पावर था वो अपने बोझ से ही टूट पड़ा, बिकॉज आफ्टर 1980s रशियन इकोनॉमी मेट अ फेलियर। जो कम्युनिस्ट नेता थे सब अयाश के शंके थे, बहुत पैसा खर्च हो, भ्रष्टाचार, करप्शन, बेफाम हो रहा था। Then liberal minded leader Mikhail Gorbachev came to power, but it was too late. And in 1980s, Russia, which was made up of 14 states, started to disintegrate. अलग होने लगे, बराबर? आहिस्ता आहिस्ता सब अलग हो गए। When these 14-15 states disintegrated, there was not a single drop of bloodshed. That is a remarkable event in history of 20th century. एक खून का बूंद नहीं बहा था, शांति से अलग हो गए थे। हमारे भारत पाकिस्तान में जब बंटवारा हुआ, दोनों और कितनी मारामारी का पाकाटी हुई थी, कई लोग मरे थे, आज भी वो गांव जिंदा है, कई लोग आज भी याद उसे करते हैं, लेकिन उस वक्त ऐसा कुछ नहीं हुआ था। आज सारे कंट्रीज जो रशिया में से अलग हुए थे, यूक्रेन, अजरबैजान, तजिकिस्तान, कजाकिस्तान, राइट, मल्दोवा, कीव, राइट, ये सब उसके कंट्रीज के नाम है, छोटे छोटे, वो सब आज आगे बढ़ चुके हैं। रशिया अपने आप आगे बढ़ चुका है, आज भी रशिया एक सुपर पावर माना जाना है जो अमेरिका को जवाब दे सकता है। द टाइम वेंट ऑन। सो दिस वॉज ऑल द स्टोरी ऑफ लेसन नंबर 6, राइट? कोल्ड वॉर क्या है, क्यों मिलिट्री ग्रुप बनाने पड़े, क्यों पार्टीशन एंड यूनिफिकेशन जर्मनी का हुआ, क्यों रशिया अपने हिसाब से टूटा। एंड द लास्ट टॉपिक ऑफ दिस लेसन वॉज India's relation with neighboring countries. USSR के साथ हमारे बढ़िया रिलेशन, हमारे अमेरिका के साथ पहले अच्छे संबंध नहीं थे, लेकिन अब अच्छे हो गए हैं,
चाइना के साथ अच्छे संबंध हमारे नहीं है, पाकिस्तान के साथ तो कभी हमारे बनी ही नहीं, बाकी सब फर्स्ट क्लास है। श्रीलंका, बर्मा, भूटान, नेपाल, ये सब छोटे छोटे देश हैं, उसको चला लेते हैं। तो ये पूरा स्टोरी था हमारे सिक्स्थ लेसन का, दैट वाज वर्ल्ड आफ्टर 1942-45, राइट? आई होप यू एंजॉयड दिस लेसन। मैंने एक दो मूवीज के नाम भी आपको दिए हैं, बराबर, देख लेना टाइम मिले तो, बहुत मजा आएगा। तो चिल्ड्रन, आई थिंक यू हैव अंडरस्टूड दिस होल लेसन। इन नेक्स्ट लेक्चर वी विल स्टार्ट विद न्यू लेसन। ओके चिल्ड्रन, नाउ इट इज योर टाइम टू टेक योर होमवर्क, राइट? कम ऑन, नोट डाउन योर होमवर्क। Established after World War II. Second, short note on disintegration of Soviet Union. Disintegration of Soviet Union. ये दो शॉर्ट नोट आपको लिखनी है, राइट? नाउ वी मीटिंग थर्ड लेक्चर, न्यू चैप्टर। ओके चिल्ड्रन, टिल देन सी यू, गुड बाय, टेक केयर।